नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक कुमार और आज आपके सामने मैं एक सॉल्यूशन लेके आया हूं। ये जो हमारे मोबाइल फ़ोन्स होते हैं, इसका जो स्पीकर होता है दोस्तों, यहाँ पे डस्ट पार्टिकल या धूल के कण भर जाते हैं, तो इसकी जो आउटपुट वॉल्यूम है, कोई भी सॉन्ग हम चलाते हैं तो बहुत ही धीमा बजता है। तो इसको हम कैसे क्लीन करेंगे और अपना वॉल्यूम कैसे वापस से ओरिजिनल कैसे ला सकते हैं, मैं उसके बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें क्या करना होगा, एक हमें वाइब्रेशन म्यूजिक कोई हमें डाउनलोड करना पड़ेगा। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे डाउनलोड किया हुआ है वाइब्रेशन रिंगटोन के नाम पे, इस टाइप से। दोस्तों, ये इसलिए है ताकि जब ये म्यूज़िक चलेगा तो इसके स्पीकर में वाइब्रेशन होगा और जब हम इसको क्लीन कर रहे होंगे तो ये क्या करेगा, डस्ट पार्टिकल को वहाँ से मूव करने में हेल्प करेगा। तो अभी मैं इसको थोड़ी देर के लिए पॉज कर दे रहा हूँ। और दोस्तों, इसके अलावा मुझे सिंपल जो कॉमन मेरी चीज़ें हैं, मुझे एक ड्यू जो कि कॉमन में यूज़ होता है वो चाहिए, और एक मेरा पुराना टूथब्रश है। बस इसी की सहायता से मैं इसकी ये जो स्पीकर है इसको क्लीन करूँगा। सबसे पहले मैं इस म्यूज़िक को चला देता हूँ, और म्यूज़िक को चलाने के साथ साथ मैं क्या करूँगा, इस ड्यू से यहाँ पे स्प्रे करूँगा। इसका जो स्पीकर है, थोड़ा सा स्प्रे करना, ज़्यादा नहीं। और स्प्रे करने के बाद मुझे क्या करना है, इसके ये जो ब्रश के ये जो वायर हैं, यहाँ पे हल्के हल्के मैं इसको ऐसे इसमें इसको इंसर्ट करके इसके थोड़ी डस्ट को हटाने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों, इसमें स्पीकर में कभी भी हमें कोई नुकीली चीज़ जो है हमें यहाँ पे नहीं लगानी चाहिए, अदरवाइज़ इसका स्पीकर ख़राब हो जाता है। तो दोस्तों, इसी तरह से आपको हल्के हल्के धीरे धीरे यहाँ से करते रहना, और ये म्यूज़िक हमारा वाइब्रेशन वाला ये चलता रहना चाहिए। इसी तरह धीरे धीरे आप करते रहेंगे तो इसकी जो डस्ट होगी वो कुछ तो पार्टिकल्स कुछ इसमें ब्रश में आने आने लगेंगे, और कुछ होंगे जिसके साइडों में इधर उधर इकट्ठे हो जाएंगे। मतलब जो म्यूज़िक निकलने के लिए जो रास्ता वो वापस से वैसा का वैसा बन जाएगा। और अगर मेरे स्पीकर के जो पर्दा है इस पर अगर कोई धूल का कण अगर बहुत ज़्यादा तरीके से जम गया होगा तो वाइब्रेशन जो हो रहा है उसकी वजह से ये थोड़ा सा लूज़ हो जाएगा, और ये ब्रश की सहायता से ही बाहर निकल जाएगा। तो दोस्तों, ऐसा करीबन करीबन आपको 2 से 3 मिनट तक ये करते रहना है, और उसके बाद एक बार फिर से करीबन 2 बार तक स्प्रे कीजिए। बहुत हल्का हल्का स्प्रे करना, ज़्यादा नहीं करना, अदरवाइज़ इसके अंदर इसका ज़्यादा स्प्रे लिक्विड चला जाएगा तो प्रॉब्लम कर सकता है। हल्का ही हल्का करना है आपको। 2 से 3 मिनट आप करते रहना है इसको। तो दोस्तों, ये एक सिंपल सॉल्यूशन है कि आपका यहाँ पे जो स्पीकर है बिल्कुल डस्ट पार्टिकल्स बिल्कुल क्लीन हो सकते हैं ओनली 3 मिनट्स में। तो दोस्तों, आप इसको बिना मोबाइल को बिना ओपन खोले भी अपने स्पीकर को यहाँ पे क्लीन कर सकते हैं। तो दोस्तों, ऐसे ही आप अपने भी मोबाइल को क्लीन कर सकते हैं। प्लीज़ ट्राई कीजिए, एंड प्लीज़ कमेंट्स में मेरे को बताइए कि आपका क्या एक्सपीरियंस रहा। और मैंने तो ये करके देखा है, तो मेरा तो स्पीकर अभी बिल्कुल बढ़िया काम कर रहा है। तो दोस्तों, वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको और मिलती रहे। थैंक यू।